आप सभी को नमस्कार। एट द वेरी आउटसेट आई वुड लाइक टू एक्सप्रेस माय सिंसियर थैंक्स टू ऑफिशियल्स ऑफ सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी फॉर प्रोवाइडिंग मी एन अपॉर्चुनिटी टू स्पीक इन फ्रंट ऑफ यू। आई ऑल्सो एक्सप्रेस माय सिंसियर थैंक्स टू डॉक्टर दादा साहेब फॉर इन्वाइटिंग मी फॉर दिस लेक्चर। आई विल स्पीक ऑन द टॉपिक फिजिकल एक्टिविटी फॉर माइंड एंड बॉडी। I am also directed to speak in both the languages, English as well as Hindi. So I will speak in both the languages, English as well as Hindi. I will discuss this topic in four different parts. In the part first, I will discuss about the concept of body. In the second part, I will discuss about mind. And in the third part, I will discuss about the powers of mind, and in the last fourth part I will discuss about the suggestive physical activities for body and mind. Dear friends, if we see today's society, we came to know that the daily routine, food habits and the lifestyle of the individuals have been changed. Due to this change, or due to the change in the daily routine, food habits and lifestyle, people are drawing their health status, fitness level, as well as spiritual development to the brink of precipice. We also know that the dwellers of every nation has inclined towards sapid food. They put nutritious food in the category of palliative food. That will lead us to pain. So instead of giving stress on osseous practices, we should give stress on the practices which are helpful to retrench our weaknesses. So I will discuss about different practices which are helpful to retrench our weaknesses, particularly the retrenches of body as well as mind. As I have already discussed that, I will discuss this topic into the four different parts. So I will start from the first part, that is body, the concept of body. In the first part of presentation, I will discuss about the different layers of the body, and we will try to understand the body in according to the yogic concepts. As per yogic concepts, our body has three layers, that is physical shath, means physical body, astral body and causal body. We will discuss in detail about all these three bodies. Let us start with the first, that is physical body, that is known as annamay kosh, that is physical shath. Isko kaha jata hai annamay kosh. Samajhne ka prayas karte hain. Physical body means annamay kosh ka arth hai. We born, humne janam liya. We grows, hamari vriddhi hui. Stagnation takes place, sthirta aayi, deterioration takes place, sharir sheen hona shuru hua, and death takes place, aur aakhir mein hamari mrityu ho jati hai. Yani these are the changes which are related to our physical body, the first sheath, the outer layer. We do physical activities to glorify our physical body. Hum jitni bhi gatividhiyan, sharirik gatividhiyan karte hain, वो शारीरिक गतिविधियां करते हैं ग्लोरीफाई करने के लिए, पुष्ट करने के लिए हमारे अन्नमय कोश को और जो बाहरी परत को. लेकिन हम भूल जाते हैं जो बची हुई दो लेयर्स हैं, उन लेयर्स के बारे में कम ही सोचते हैं. नाउ आई विल डिस्कस अबाउट द सेकंड लेयर, दैट इज एस्ट्रल बॉडी, सूक्ष्म शरीर. द सेकंड लेयर, दैट इज द एस्ट्रल बॉडी, हैज थ्री सब लेयर्स. This is pranic shath, mental shath and intellectual shath. Pranamay kosh, manomay kosh aur vigyanmay kosh. Ab baat karte hain pehle ki what do you mean by the pranic shath. It means first sub layer of the second layer. Jaisa ki pehle baat kar chuke hain, ek first layer ki baat kar chuke hain, physical body ki, annamay kosh ki baat kar chuke hain. दूसरे कोश की बात कर रहे हैं जो कि प्राणिक शत है. प्राणिक शत के भी तीन उपभाग हैं जिसमें से पहले से शुरू कर रहे हैं प्राणिक शत से. प्राणिक शत क्या है? प्राणिक शत मीन्स
प्राणमय कोष दैट इज कनेक्टेड टू द फिजिकल बॉडी विद ए सबटल थ्रेड. जिस दिन वो थ्रेड कटा दैट डिपार्ट्स आवर फिजिकल बॉडी. फॉर आवर काइंड इंफॉर्मेशन, हम सबकी सूचना के लिए, दिस प्राणिक क्षत कंट्रोल्स और वी एक्सपीरियंस हीट, कोल्ड, हंगर, थ्रस्ट, गर्मी, सर्दी, भूख, प्यास, इन सब की अनुभूति हमें करवाती है प्राणिक क्षत. प्राणिक क्षत के माध्यम से ही हम सब अनुभूति करते हैं. वी एक्सपीरियंस दीज हंगर, थ्रस्ट, हीट, कोल्ड. नाउ द सेकेंड सब लेयर ऑफ द प्राणिक क्षत दैट इज नोन एज मेंटल क्षत. मेंटल क्षत मनोमय कोश. मनोमय कोश आई विल डिस्कस इन डिटेल अबाउट मनोमय कोश. मनोमय कोश दैट इज रेस्पॉन्सिबल फॉर आवर डे टू डे एक्टिविटीज. जो हम दैनिक जीवन में जो गतिविधियाँ करते हैं वो गतिविधियाँ करने के लिए हमें बाध्य करता है हमारा मनोमय कोश. लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, दिस मनोमय कोश दैट इज मेंटल क्षत हैज टू डिफरेंट पोर्शंस. इसके दो विभिन्न भाग हैं. पहला भाग है इंस्टिंक्टिव संवेगात्मक. सेकेंड वन इज सबकॉन्शियस अवचेतन भाग. हम नहीं जानते हमारे अवचेतन भाग में सबकॉन्शियस पार्ट में क्या स्टोर्ड है, क्या किसका संग्रह किया गया है. और इसी संग्रह के परिणाम स्वरूप जितने भी इंस्टिंक्ट्स हैं, जितने भी उत्पन्न होते हैं, वो इस सबकॉन्शियस पोर्शन के कारण उत्पन्न होते हैं. लेकिन दिस क्षत दैट इज मेंटल क्षत इज वेरी जंपी इन नेचर. यह बहुत ही जंपी है. जंपी का अर्थ है परिवर्तनशील है, तुरंत परिवर्तित होता है, कभी यहाँ, कभी वहाँ, कभी दूसरी जगह. और सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि इसके द्वारा वी एक्सपीरियंस, इसके द्वारा हम अनुभूति करते हैं, थॉट, डाउट, एक्सेलरेशन, डिप्रेशन, डिल्यूजन. चाहे हम विचारों की बात करें, चाहे हम भ्रम की बात करें, चाहे हम हर्षोल्लास की बात करें, चाहे हम अवसाद की बात करें, ये सब उत्पन्न होते हैं और इन सब की अनुभूति हम करते हैं इस क्षत के माध्यम से. इस क्षत से मेरा अर्थ है मनोमय कोश से. अब बात करते हैं, वी विल डिस्कस अबाउट द थर्ड सब लेयर ऑफ द सेकेंड लेयर. जो कि सेकेंड लेयर के बारे में हम बात कर रहे थे, एस्ट्रल बॉडी, उस एस्ट्रल बॉडी की तीसरी सब लेयर दैट इज नोन एज इंटेलेक्चुअल क्षत. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय इंटेलेक्चुअल क्षत, कि इंटेलेक्चुअल क्षत से हम क्या समझते हैं, इंटेलेक्चुअल क्षत क्या है. इंटेलेक्चुअल क्षत गाइड्स मेंटल क्षत. जो मेंटल क्षत है मनोमय कोश, वह वही करता है जो इसको इंटेलेक्चुअल क्षत मार्गदर्शित करती है. जो सबसे महत्वपूर्ण बात, द डिसीजन एंड डिस्क्रिमिनेशन टेक्स प्लेस इन दिस. हम जीवन में, दैनिक जीवन में जितने भी निर्णय लेते हैं, उन निर्णयों को लेने के लिए हमें बाध्य करती है हमारी इंटेलेक्चुअल क्षत, विज्ञानमय कोश. डिस्क्रिमिनेशन, व्हाट इज राइट, व्हाट इज रॉन्ग, क्या गलत है, क्या सही है, इसका निर्णय भी इस इंटेलेक्चुअल क्षत द्वारा किया जाता है. अब हम बात करते हैं थर्ड लेयर की. तीसरी लेयर की हम बात करेंगे. वी विल डिस्कस इन डिटेल अबाउट द थर्ड लेयर. एंड द थर्ड लेयर इज आनंदमय कोश, कॉजल बॉडी. इस आनंदमय कोश की चर्चा संक्षिप्त में करते हैं. आनंदमय कोश मीन्स दैट इज ए सीड बॉडी, बीज शरीर. हम सब जानते हैं, सुनते आए हैं कि जैसे हम कर्म करते हैं वैसे हम भोगते हैं. तो आवर कर्माज आर स्टोर्ड इन दिस क्षत, दैट इज द थर्ड लेयर, दैट इज अ कॉजल बॉडी. इट मीन्स इन कंक्लूजन वी कैन से दैट दैट इज ए ब्लू प्रिंट ऑफ ए प्लांट दैट ग्रोज. कि कैसा, किस प्रकार के पेड़ की का निर्माण होना है, किस प्रकार के पेड़ की वृद्धि होनी है, वह निर्भर करता है इस बीज पर जो कि हमने अपने कर्मों के रूप में संग्रहित किए हैं कॉजल बॉडी में. अब सबसे महत्वपूर्ण वाक्य, जिस वाक्य पर हमें स्ट्रेस देना चाहिए,
वो वाक्य है कि डेवलपमेंट ऑफ फर्स्ट टू बॉडीज, जो पहले जो शैथ हैं, पहली लेयर्स हैं, पहली दो लेयर्स हैं जिनकी हम चर्चा कर चुके हैं, वो लेयर्स थी अन्नमय कोश और प्राणमय कोश, मनोमय कोश और विज्ञानमय कोश। इसका अर्थ है जो कि फिजिकल बॉडी है और एस्ट्रल बॉडी है, और एस्ट्रल बॉडी को हमने तीन उपभागों में विभाजित किया था, प्राणिक, मेंटल, मेंटल एंड इंटेलेक्चुअल। इट मींस ऑल दीज फोर, दैट इज मेंटल शथ, फिजिकल शथ, इंटेलेक्चुअल शथ एंड प्राणिक शथ। द डेवलपमेंट ऑफ ऑल फोर डिपेंड्स ऑन द थर्ड लेयर। द थर्ड लेयर इज कॉजल बॉडी। सो इंस्टेड ऑफ गिविंग स्ट्रेस ऑन द डेवलपमेंट ऑफ ओनली वन लेयर, दैट इज द फिजिकल बॉडी, वी शुड गिव स्ट्रेस ऑन द डेवलपमेंट ऑफ द रिमेनिंग फोर सब लेयर्स, दैट इज प्राणिक, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश एंड आनंदमय कोश। सो इन आवर डेली रूटीन, हमें दैनिक जीवन में, जीवन शैली में उन गतिविधियों को, उन एक्टिविटीज़ को शामिल करना चाहिए जो फिजिकल बॉडी के साथ साथ हमारे शारीरिक विकास के साथ साथ जो बची हुई शैथ हैं, बची हुई लेयर्स हैं, बचे हुए कोश हैं, उन सब कोशों की भी वृद्धि करे। अब दूसरे भाग में मैं चर्चा करूँगा माइंड। आफ्टर द ब्रीफ डिस्क्रिप्शन अबाउट द बॉडी, वी विल डिस्कस अबाउट माइंड। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट माइंड अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजी। एज पर साइकोलॉजी वी हैव थ्री डिफरेंट स्टेट्स ऑफ माइंड, दैट इज कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड एंड अनकॉन्शियस माइंड। यदि मनोविज्ञान की भाषा में बात करें, मनोविज्ञान के अनुसार हमारी मन की तीन दशाएं हैं, माइंड की तीन स्टेट्स हैं, चेतन मन, अचेतन मन और अवचेतन मन। इन तीनों की विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं चेतन मन, कॉन्शियस माइंड की। व्हाट डू यू मीन बाय कॉन्शियस माइंड? कॉन्शियस माइंड मीन्स व्हेन वी आर फैमिलियर अबाउट सराउंडिंग्स। जब हमें अनुभूति होती है, ज्ञान होती है हमारे चारों तरफ का, इट मीन्स वी ऑल आर इन कॉन्शियस माइंड। इसका अर्थ हुआ कि हम सब चेतन मन में हैं। एट दिस टाइम ऑल्सो आई एम इन कॉन्शियस टाइम, मीन्स आई एम स्पीकिंग इन फ्रंट ऑफ द कैमरा। यू ऑल आर इन कॉन्शियस माइंड सिंस यू आर लिसनिंग माई लेक्चर। सो दिस शोज दैट, यह प्रदर्शित करता है कि हम सब कॉन्शियस माइंड में, सिंस वी आर फैमिलियर अबाउट सराउंडिंग्स। लेकिन अगले अगली स्टेट की बात करते हैं, अगले माइंड की दशा की बात करते हैं, दैट इज अनकॉन्शियस माइंड। अनकॉन्शियस माइंड मीन्स समथिंग इज गोइंग ऑन इन द माइंड बट वी आर नॉट अवेयर अबाउट दैट फंक्शनिंग, कि कुछ ना कुछ हमारे अचेतन मन में है, स्टोर्ड है, लेकिन उस स्टोरेज का हमें ज्ञान नहीं है, वह तो हुआ अचेतन मन। तीसरे की बात करते हैं अवचेतन मन की। व्हाट डू यू मीन बाय सबकॉन्शियस माइंड? अवचेतन मन, तीसरा अवचेतन मन की, अवचेतन मन क्या है और इस अवचेतन मन से क्या समझते हैं? इट मीन्स समथिंग इज हैपनिंग इन द माइंड, समथिंग इज गोइंग ऑन इन द माइंड बट वी आर नॉट अवेयर अबाउट दैट फंक्शनिंग, कि कुछ ना कुछ मन माइंड में चल रहा है लेकिन जो चल रहा है उसका हमें ज्ञान नहीं रहता। इसको समझने का प्रयास करते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, छोटा सा एक उदाहरण लेकर चलते हैं। मान लीजिए आज इस आई एम ए स्पीकर एंड यू ऑल आर लिसनर, कि मैं आज एक ऐसी दशा उत्पन्न हुई कि मैं स्पीकर हूँ और आप लिसनर हैं। आपने मेरा लेक्चर सुना, लेक्चर सुनने के बाद काफ़ी सालों के बाद, 10-20 सालों के बाद आप मुझे कहीं रेलवे प्लेटफॉर्म पर मिलते हैं। आपको लग रहा है कि ये चेहरा देखा हुआ है, मुझे लग रहा है कि आपका चेहरा भी मेरा देखा हुआ है। वी बोथ ट्राई टू रिकॉल, हम दोनों ने प्रयास किया सोचने का कि हम कहाँ मिले थे, अनेबल टू रिकॉल।
आउट ऑफ बोथ, दोनों में से एक को याद आ गया, यस वी वर देयर। एक ने कहा कि हम वहाँ पर थे कि यू डिलीवर्ड ए लेक्चर। आई ट्राई टू रिकॉल, अनएबल टू रिकॉल, तो हम दूसरी बातों में लीन हो गए। उस क्षेत्र से मेरा अर्थ है कि हम कहाँ थे, मेरे कॉन्शियस माइंड ने सोचना बंद कर दिया था, हम दूसरी बातों में लीन थे। फिर भी 5-10 सेकेंड बाद आई रिकॉल्ड कि यस वी वर देयर। इट मीन्स सम पोर्शन ऑफ माइंड वाज असिस्टिंग, कि माइंड का कोई पोर्शन, कुछ हिस्सा कॉन्शियस माइंड को असिस्ट कर रहा था, लेकिन उस असिस्टेंस का हमें ज्ञान नहीं था। दैट असिस्टेंस ऑफ माइंड इज नोन एज द पोर्शन दैट हेल्प्स इन द असिस्टेंस इज नोन एज सबकॉन्शियस माइंड। वी ऑल नो दैट आवर कॉन्शियस माइंड इज ऑलवेज फंक्शनल इन नेचर, बट बाय इम्प्रूविंग द एबिलिटी ऑफ आवर सबकॉन्शियस माइंड वी कैन इंक्रीज द फंक्शनिंग ऑफ आवर कॉन्शियस माइंड। तो ये थे मनोविज्ञान के अनुसार चेतन मन, अचेतन मन, अवचेतन मन। वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द साइकोलॉजिकल कंसेप्ट दैट इज कॉन्शियस माइंड, अनकॉन्शियस माइंड एंड सबकॉन्शियस माइंड। बट अकॉर्डिंग टू योग देर इज वन मोर स्टेट ऑफ माइंड दैट इज सुपर कॉन्शियस माइंड। सुपर कॉन्शियस माइंड मीन्स परम चेतन मन। बाय द हेल्प ऑफ डिफरेंट प्रैक्टिसेस, स्पेशली बाय प्रैक्टिसिंग योग, वी कैन अटेन द स्टेट ऑफ सुपर कॉन्शियस माइंड। सो नाउ वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द फोर डिफरेंट माइंड्स, फोर डिफरेंट स्टेट्स ऑफ माइंड, दैट इज कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड, अनकॉन्शियस माइंड एंड सुपर कॉन्शियस माइंड। नाउ आई विल प्रोसीड टू द थर्ड पार्ट, कि द पावर्स ऑफ माइंड। आई विल डिस्कस इन डिटेल अबाउट द पावर्स ऑफ माइंड एंड वी ऑल शुड डेवलप दीज पावर्स टू इम्प्रूव द फंक्शनिंग ऑफ आवर माइंड। नाउ आई विल डिस्कस इन डिटेल। इन द थर्ड पार्ट आई विल डिस्कस अबाउट द पावर्स ऑफ माइंड, वी शुड डेवलप दीज पावर्स। There are 8 powers of mind. These are known as Asht Shakti. Asht means, that is a Sanskrit term, Asht. Asht means 8. Shakti means powers. Our mind has 8 powers. These are known as Asht Shakti. We will discuss in detail about all these powers, all these Asht Shaktis. Let us start with the first. That is power to distinguish and discriminate. भेद और पृथक करने की शक्ति। यह शक्ति, यह पावर हर व्यक्ति विशेष में नहीं होती कि क्या सही है क्या गलत है, इसका सही बोध करवाना, लेकिन बाय द हेल्प ऑफ डिफरेंट एक्टिविटीज़, बाय द हेल्प ऑफ डिफरेंट योगिक प्रैक्टिसेस, वी कैन डेवलप दिस पावर, दैट इज पावर टू डिस्टिंग्विश एंड डिस्क्रिमिनेट, भेद और पृथक करने की शक्ति। हम सब जानते हैं यदि इस पावर को, इस शक्ति को, जो भेद और पृथक क्या सही है क्या गलत है यह सही ज्ञात करने के लिए, करने की शक्ति या सही बोध करवाने की शक्ति से हमारे जीवन की कायाकल्प हो जाती है। आफ्टर द फर्स्ट पावर द सेकंड पावर इज पावर ऑफ गुड जजमेंट, अच्छा निर्णय लेने की शक्ति। हम सबको हमारे दैनिक जीवन में समय समय पर निर्णय लेने पड़ते हैं। एक सही निर्णय हमें शिखर तक पहुंचा सकता है, एक गलत निर्णय हमें गर्त में डाल सकता है। सो वी हैव टू डेवलप द पावर ऑफ गुड जजमेंट। यह शक्ति भी जो कि हमारे माइंड से संबंधित है, हमारे मस्तिष्क से संबंधित है, इस शक्ति का विकास भी अति आवश्यक है। नाउ वी हैव डिस्कस्ड अबाउट टू डिफरेंट पावर्स ऑफ माइंड, पावर टू डिस्टिंग्विश एंड डिस्क्रिमिनेट एंड पावर ऑफ गुड जजमेंट। After this, I will proceed to the second power of mind, that is power to withdraw our senses. अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करने की शक्ति। हम सब जानते हैं कि हम 5 इंद्रियां हैं और संयम में रहकर यदि हम काम करेंगे within the boundary of the rules and regulations of the society,
यदि हम कार्य करते हैं, अगर हम अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करते हैं तो सुचारू रूप से हम आगे बढ़ सकते हैं। आफ्टर द थर्ड पावर ऑफ माइंड, दैट इज पावर टू विदड्रॉ फॉर सेंसेस, द फोर्थ पावर इज द मेन इंपॉर्टेंट, दैट इज पावर ऑफ टॉलरेंट, सहने की शक्ति। सहने की शक्ति, हर व्यक्ति में सहनशीलता नहीं पाई जाती, इस शक्ति का विकास भी अति आवश्यक है। अब प्रश्न उठता है, द क्वेश्चन अराइजेस, कि टॉलरेंस किसका, सहना किसको है। वेरियस सिचुएशंस अराइजेस इन आवर लाइफ, हमारे जीवन में कई घटनाएं घटित होती हैं, कुछ पक्ष में कुछ विपक्ष में। इन घटनाओं को सहने की शक्ति हम सबको उत्पन्न करनी है, यदि हम अपने जीवन को ठीक सुचारू रूप से आगे चलाना चाहते हैं। सो बाय प्रैक्टिसिंग डिफरेंट प्रैक्टिसेस, स्पेशली बाय योगिक प्रैक्टिसेस और बाय मेडिटेशन, वी कैन डेवलप दिस थर्ड पावर ऑफ, फोर्थ पावर ऑफ माइंड, दैट इज पावर ऑफ टॉलरेंस। नाउ नेक्स्ट पावर इज, द फोर्थ पावर इज पावर टू फेस, सामना करने की शक्ति। वी हैव टू फेस सेवरल अप्स एंड डाउन्स ऑफ द लाइफ, सो स्टेबिलिटी इज रिक्वायर्ड। यदि गौर करें तो अप में, यदि हमारे जीवन में कोई उतार आता है, चढ़ाव आता है, अच्छा होता है, सकारात्मक पहलू घटित होता है, तो हम अति प्रफुल्लित हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। दूसरी तरफ यदि इन केस ऑफ डाउन, यदि कुछ उतार आता है, कुछ नकारात्मक घटना घटित होती है, तो हम अवसाद से भर जाते हैं। लेकिन सम और विषम परिस्थितियों में समान रहने की शक्ति भी हर व्यक्ति विशेष में नहीं पाई जाती, इस पावर को भी हम विकसित कर सकते हैं। इसके बाद अगली पावर है, पावर टू अकोमोडेट, अनुकूलन की शक्ति। अब प्रश्न उठा कि हमें अनुकूलन किसके साथ करना है, कैसा अनुकूलन, किसके साथ अनुकूलन। अनुकूलन मीन्स वी हैव टू अकोमोडेट, सिंस मैन इज ए सोशल एनिमल, हम सब जानते हैं कि व्यक्ति विशेष को समाज में रहना है। एवरी इंडिविजुअल हैज सम सॉर्ट ऑफ वीकनेसेस, किसी ना किसी रूप में व्यक्ति विशेष में कुछ ना कुछ कमियां पाई जाती हैं, वीकनेसेस हैं। तो वी हैव टू अकोमोडेट आवर सेल्व टूवर्ड्स द वीकनेसेस ऑफ अदर्स, हमें दूसरों की वीकनेसेस के प्रति अपना अनुकूलन करना है। यदि हम अपना अनुकूलन करते हैं तो हम एक समाज में अपना अच्छा स्थान पा सकते हैं, अन्यथा दैट विल लीड टू डिस्ट्रेस, इससे भी डिस्ट्रेस की स्थिति उत्पन्न होती है। नेक्स्ट वन इज, अगली पावर है, पावर टू पैक अप आवर फोर्सेस एंड रिएक्शंस, अपनी प्रतिक्रिया और शक्ति को रोकने की शक्ति। फिजिक्स में एक हम लॉ पढ़ते हैं, टू ईच एंड एवरी एक्शन देयर विल बी अपोजिट, इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, कि प्रत्येक क्रिया की उतनी ही प्रतिक्रिया होगी। लेकिन यह सामाजिक जीवन में एप्लीकेबल नहीं है, लागू नहीं है, यदि इससे चलेंगे तो जीवन निरर्थक होगा। हमें किसी भी व्यक्ति विशेष की क्रिया के प्रति अपनी शक्ति को और अपनी प्रतिक्रिया को रोकने की शक्ति उत्पन्न करनी होगी, दैट इज ए पावर रिलेटेड टू माइंड। अगली बात करते हैं, पावर ऑफ कोऑपरेशन, सहयोग की शक्ति। सहयोग की शक्ति को एक बहुत बड़ी शक्ति माना गया है, दैट इज ऑल्सो ए पावर। एक सहयोग की शक्ति को एक समझाने का प्रयास करता हूँ एक कहानी के माध्यम से। बचपन से ही हम एक कहानी सुनते आए हैं, द स्टोरी ऑफ रैबिट एंड टॉर्टोइज, खरगोश और कछुए की कहानी। उस कहानी में हम सब जानते हैं कि जीता कौन, कछुआ जीता। तो एक थीम इस कहानी के आधार पर एक थीम बना था, स्लो एंड स्टडी विंस द रेस, धीरे और स्थिर चलने वाला हमेशा जीतता है। लेकिन खरगोश की हार के क्या कारण थे,
मुख्यतः खरगोश की हार के दो कारण थे। रैबिट टेकन द थिंग्स ग्रांटेड, रैबिट ने सोच लिया था कि ये रेंगने वाला मुझे क्या हराएगा, और दूसरा था ओवर कॉन्फिडेंस, अति का आत्मविश्वास। इस आधार पर एक थीम स्थापित हुआ था, स्लो एंड स्टडी विंस द रेस। कहानी यहीं ख़त्म नहीं हुई, इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं। खरगोश की हार हुई, इंसल्ट हुई, अपना अपमान महसूस हुआ। रैबिट अगेन चैलेंज द टॉर्टोइस कि जेंटलमैन देयर विल बी सेकेंड रेस, की दूसरी दौड़ भी होगी। कछुआ तैयार हो गया। जो वीकनेसेस थी और कॉन्फिडेंस, उस वीकनेस को दूर किया रैबिट ने, और दूसरी दौड़ को रैबिट जीत गया। तो इंस्टेड ऑफ द ओल्ड थीम, जो पुराना थीम था स्लो एंड स्टडी विंस द रेस, धीरे और स्थिर चलने वाला हमेशा जीतता है, उसका स्थान लिया दूसरे थीम ने, और दूसरा थीम था फास्ट एंड कंसिस्टेंट ऑलवेज बीट स्लो एंड स्टडी, तेज और स्थिर चलने वाला हमेशा धीरे और स्थिर चलने वाले को हराएगा। दौड़ दो बार आयोजित हुई, द रेस वाज ऑर्गेनाइज ट्वाइस। पहली दौड़ ने भी एक थीम स्थापित किया, दूसरी दौड़ ने भी एक थीम स्थापित किया। पहली दौड़ में खरगोश हार गया था, दूसरी दौड़ में कछुआ हार गया था। अब कछुए को इंसल्ट अपमान महसूस हुआ, उसने कहा जेंटलमैन देयर विल बी थर्ड रेस, कि खरगोश भाई तीसरी दौड़ भी अब होगी। रैबिट फिर तैयार हो गया, लेकिन कछुए ने एक शर्त लगा दी, एंड द कंडीशन ऑफ रैबिट वाज अकॉर्डिंग टू टॉर्टोइस द रूट विल बी अकॉर्डिंग टू मी। रैबिट एक्सेप्टेड द रिक्वेस्ट। टॉर्टोइस ने, कछुए ने चालाकी क्या की कि एक ऐसा रास्ते का चयन किया जिस रास्ते में नदी पड़ती थी। तो इस तीसरी दौड़ में कछुआ नदी पार करके जल्दी पहुंच गया, लेकिन दूसरी तरफ खरगोश को पुल पार करके रास्ते से आना पड़ा। तो तीसरी दौड़ में कौन जीता? कछुआ फिर जीत गया। तो पहले जो थीम, दो थीम थे, स्लो एंड स्टडी विंस द रेस, उसका स्थान लिया था फास्ट एंड कंसिस्टेंट ऑलवेज बीट स्लो एंड स्टडी। इन दोनों थीम्स का स्थान तीसरे थीम ने लिया, फर्स्ट आइडेंटिफाई योर कोर कॉम्पिटेंसीज दैट देन सेलेक्ट द फील्ड दैट सूट्स योर कोर कॉम्पिटेंसीज। पहले अपनी आंतरिक क्षमताओं को पहचानो और अपनी आंतरिक क्षमताओं के अनुरूप प्रतियोगिता का स्थल, प्रतियोगिता का क्षेत्र चुनो, उसका चयन करो, क्योंकि हर व्यक्ति विशेष के अंदर आंतरिक क्षमताएं होती हैं किसी न किसी रूप में। हमें अपनी आंतरिक क्षमताओं को पहचानते हुए ही प्रतियोगिता के क्षेत्र में उतरना चाहिए। एवरी इंडिविजुअल हैज कोर कॉम्पिटेंसीज। तीन दौड़ आयोजित हुई। पहली दौड़ में कछुआ जीता, थीम स्थापित हुआ स्लो एंड स्टडी विंस द रेस। दूसरी दौड़ में खरगोश जीता, थीम स्थापित हुआ फास्ट एंड कॉन्सिस्टेंट ऑलवेज बीट स्लो एंड स्टडी। तीसरी दौड़ में फिर कछुआ जीता, एक थीम स्थापित हुआ फर्स्ट आइडेंटिफाई योर कोर कॉम्पिटेंसीज दैट चेंज द प्ले फील्ड दैट सूट्स योर कोर कॉम्पिटेंसीज। अगली बात, अब दौड़ यहीं ख़त्म नहीं हुई। अब तीसरी दौड़ के बाद, तीसरी दौड़ में खरगोश फिर हार गया। उसने कहा भाई एक दौड़ और होगी, क्योंकि अपमान हुआ, अपमान महसूस हुआ, अपमान की अनुभूति हुई, और दोनों ने डिसाइड किया दिस विल बी द लास्ट रेस, लेकिन यह अंतिम दौड़ होगी। दोनों ने क्या किया? बोथ डिस्कस्ड, दोनों ने चर्चा की कि आवर ऑब्जेक्टिव इज टू बीट आवर प्रीवियस परफॉर्मेंस, कि हम दोनों का उद्देश्य है कि हमारा प्रदर्शन हमारे पिछले प्रदर्शन से अच्छा हो। वी हैव टू बीट आवर ओन परफॉर्मेंस। बोथ डिसाइडेड, दोनों निर्णय लिया कि यू हैव ए कोर कॉम्पिटेंसीज, पानी में तेज दौड़ते हो, आई हैव ए कोर कॉम्पिटेंसी, मैं सरफेस पर तेज दौड़ता हूँ, क्यों न हम एक दूसरे का सहयोग करें। पानी में खरगोश कछुए के ऊपर बैठा, सरफेस पर कछुआ खरगोश के ऊपर बैठा। बोथ रैबिट एंड टॉर्टोइस कवर्ड द सेम डिस्टेंस बेटर देन देयर प्रीवियस परफॉर्मेंस। दोनों ने ही अपने पिछले प्रदर्शन से अच्छा किया था। तो एक नया थीम स्थापित हुआ,
इट इज़ गुड टू बी इंडिविजुअली ब्रिलियंट एंड हैव स्ट्रॉन्ग कोर कॉम्पिटेंसीज, ये बहुत अच्छी बात है, व्यक्तिगत रूप से आप बहुत बड़े प्रगाढ़ विद्वान या दिग्गज हैं, बट विद कॉपरेशन यू विल ऑलवेज परफॉर्म बेटर देन योर ओन परफॉर्मेंस, पर सहयोग के साथ आप हमेशा अपने स्वयं के प्रदर्शन से हमेशा अच्छा करेंगे. सो वी हैव टू डेवलप दिस पावर ऑल्सो, द पावर ऑफ माइंड, पावर ऑफ कॉपरेशन, ये बातें की. लेकिन इसके साथ साथ एक बात की ओर चर्चा करना चाहूँगा कि आवर थॉट वेव्स, जितने भी हमारे विचारों की लहरें उठती हैं, दीज थॉट वेव्स आर ड्यू टू द स्टोरेज इन आवर अनकॉन्शियस माइंड. इसलिए थॉट वेव्स के बारे में भी जानना है. योगी कंसेप्ट्स के अनुसार इनको कहा जाता है वृत्ति. वृत्ति मीन्स थॉट वेव्स, प्रमाण, राइट कॉग्निशन, सही बोध कि हम सही सोचते हैं. विपर्य, रोंग परसेप्शन, गलत बोध. विकल्प, इमेजिनेशन, कल्पना. निद्रा, स्लीप. स्मृति, मेमोरी. दीज आर फाइव वृत्तीज, दीज आर फाइव टाइप्स ऑफ थॉट वेट्स वृत्तीज. एंड योग में तो कहा ही गया है चित्त की वृत्तियों को नियंत्रित करना ही योग है. तो वी हैव टू कंट्रोल आवर थॉट वेव्स. लेकिन बात तो हमें वो करनी है कि हाउ टू कंट्रोल दीज. इट मीन्स माय टॉपिक इज फिजिकल एक्टिविटीज फॉर माइंड एंड बॉडी. अभी तक हमने तीन विभिन्न क्षेत्रों की बात की. हमने बात की कंसेप्ट ऑफ बॉडी, शरीर को जाना. दूसरी बात की माइंड की बात की हमने. और तीसरी हमने बात की पावर्स ऑफ माइंड. अब चौथे भाग की बात करते हैं जो कि सबसे मुख्य भाग है. व्हाट टाइप ऑफ एक्टिविटीज शुड बी इंक्लूडेड फॉर द डेवलपमेंट ऑफ माइंड एज वेल एज फॉर द डेवलपमेंट ऑफ आवर बॉडी. नाउ आई विल डिस्कस अबाउट दिस पार्ट इन डिटेल. इस चौथे भाग की विस्तार से चर्चा करते हैं. अब प्रस्तुतिकरण के अंतिम भाग की बात करते हैं. द फिजिकल एक्टिविटीज टू बी इंक्लूडेड फॉर माइंड एज वेल एज बॉडी. इसके संक्षिप्त उत्तर में जो हमारे स्वास्थ्य को अच्छा करे. लेकिन उससे पहले हम हेल्थ के बारे में, स्वास्थ्य की परिभाषा के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं, जिससे कि कौन कौन सी शारीरिक गतिविधियाँ, कौन कौन सी फिजिकल एक्टिविटीज़ हम अपने जीवन शैली में, दिनचर्या में शामिल करें. उसको डिसाइड करने से पहले हेल्थ की चर्चा करते हैं. सबसे पहले बात करते हैं हेल्थ अकॉर्डिंग टू WHO, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार हेल्थ स्वास्थ्य क्या है. विश्व स्वास्थ्य संगठन ने स्वास्थ्य के बारे में क्या कहा है, कैसे परिभाषित किया है. WHO ने 1948 में एक परिभाषा दी थी हेल्थ की, परिभाषित किया था हेल्थ को. हेल्थ इज द स्टेट ऑफ फिजिकल, मेंटल एंड सोशल वेलबींग, नॉट मियरली द एब्सेंस ऑफ डिजीज. WHO के अनुसार शारीरिक रूप से, सामाजिक रूप से, मानसिक रूप से, तीनों रूपों में स्वस्थ रहना ही अच्छे स्वास्थ्य की निशानी है. केवल बीमारियों की अनुपस्थिति ही अच्छा स्वास्थ्य नहीं कहा जा सकता. लेकिन शुरू में तीन डायमेंशन सम्मिलित किए गए थे 1948 में, फिजिकल, मेंटल, सोशल. लेकिन लेटर स्टेजेस में, बाद में हेल्थ के डायमेंशंस में और भी कुछ डायमेंशन सम्मिलित किए गए. स्पिरिचुअल डायमेंशन यानी आध्यात्मिक रूप से भी परिपूर्ण होना जरूरी है, अति आवश्यक है अच्छे स्वास्थ्य के लिए. और एक डायमेंशन और जोड़ा गया, इमोशनल डायमेंशन, संवेगात्मक रूप से. तो कुल मिलाकर व्यक्ति स्वस्थ तभी कहा जा सकता है जब शारीरिक रूप से ठीक हो, फिजिकली ठीक हो,
मेंटली ठीक हो, मानसिक स्थिति ठीक हो, सोशली सामाजिक रूप से ठीक हो, स्पिरिचुअली आध्यात्मिक रूप से ठीक हो, इमोशनली संवेगात्मक रूप से ठीक हो, तो हमें अपनी शारीरिक गतिविधियां ऐसी शामिल करनी चाहिए दिनचर्या में जिसमें कि इन सभी डायमेंशंस का जो कि स्वास्थ्य से संबंध रखते हैं विकास करें। लेकिन WHO की परिभाषा के बाद आफ्टर द ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ द WHO रिगार्डिंग हेल्थ आई विल डिस्कस अबाउट द डेफिनेशन गिवन बाय आयुर्वेदा। आयुर्वेद में कहा गया है, हेल्थ को परिभाषित किया गया है, समदोष है समाग्निश्च समधातु मल क्रिया प्रसन्न आत्मेन्द्रियाना स्वस्थ इत्य भीतियते। परिभाषा पूर्ण रूप से संतुलन पर आधारित है। अब इस परिभाषा को समझने का प्रयास करते हैं। समदोष है, सम मीन्स इन ए बैलेंस्ड वे समान, सम दोष है मीन्स डिफेक्ट्स, यानी शरीर के तीन दोष माने गए हैं वात पित्त कफ, तीनों में समानता बनी रहे, ना वात की अधिकता हो, ना पित्त की प्रकृति की अधिकता हो, ना कफ प्रकृति की। इम्बैलेंस लीड्स टू इलनेस, इन तीनों में असंतुलन अस्वस्थता उत्पन्न करती है हमारे शरीर में। तो परिभाषा के पहले भाग के बारे में चर्चा हुई, समदोष है। अगला समागनिश्च, सम अग्नि मीन्स, अग्नि मीन्स प्रोडक्शन ऑफ फायर, प्रोडक्शन ऑफ हीट, द प्रोडक्शन ऑफ हीट, जो भी हीट उत्पन्न होती है, वी ऑल नो दैट द बॉडी टेम्परेचर इज रेगुलेटेड बाय लीवर, लेकिन सामान्य भाषा में यदि हम कहें तो नाभि में हीट प्रज्वलित होती है, अधिक होगी हार्मफुल है, मंद होगी हार्मफुल है, मंद होगी तो स्लगिश डाइजेशन होगा, डाइजेशन पाचन मंद होगा, अगर अति होगी तो एसिडिक प्रॉब्लम होगी, एसिडिटी की प्रॉब्लम होगी। दो संतुलनों की बात हमने की, समदोष समाग्निश्च। सम धातु, जितने भी एलिमेंट्स हैं, धातु है, रस रक्त मांस मज्जा, इन सब में भी संतुलन बना रहे, तीन संतुलनों की बात की, समदोष है समाग्निश्च सम धातु मल क्रिया, इट मीन्स जो हमारा एक्सक्रेशन है, एक्सक्रेटरी सिस्टम है, वो भी उच्चतम शिखर तक कार्य करे, पासिंग ऑफ स्टूल, पासिंग ऑफ यूरिन, पासिंग ऑफ स्वेट, वह भी ठीक हो। समदोष है समाग्निश्च सम धातु मल क्रिया, प्रसन्न आत्मेंद्रियाना, यानी हमारी आत्मा हमारी सोल भी प्रसन्न हो, हमारी इंद्रियां भी पांचों इंद्रियां भी प्रसन्न हो, यही अच्छे स्वास्थ्य की निशानी है, यही अच्छा स्वास्थ्य है। तो अभी तक हमने दो परिभाषाओं की बात कर ली, इसके बाद त्रियोपस्तंभा की बात करते हैं। देर आर थ्री पिलर्स ऑफ हेल्थ, त्रियोपस्तंभा, आहार निद्रा ब्रह्मचर्य मिति। देर आर थ्री, वी शुड टेक केयर दैट वी शुड गिव स्ट्रेस ऑन दीज। हमारे हेल्थ के, हमारे स्वास्थ्य के तीन पिलर्स हैं, तीन जितने भी ये पिलर्स मजबूत होंगे हमारा स्वास्थ्य उतना ही अच्छा होगा, हमारी हेल्थ उतनी ही अच्छी होगी। फर्स्ट वन इज आहार डाइट बैलेंस, देर इज नो नीड टू एक्सप्लेन, सामान्य सी बात है, आहार संतुलित होना चाहिए, असंतुलित आहार ना हो। निद्रा, आज के मॉडर्न और नॉलेज एरा में, आधुनिक युग में, ज्ञान के युग में निद्रा बहुत प्रभावित हुई है, चाहे हम व्हाट्सएप की बात करें या फेसबुक की बात करें, हमारी जो निद्रा की जो मिनिमम समय हमारा होना चाहिए निद्रा का, उसकी हम पूर्ति नहीं करते हैं। तो आहार निद्रा के बाद है ब्रह्मचर्य, यहाँ ब्रह्मचर्य का अर्थ है संयम, कि संयम से रहना भी, ब्रह्मचर्य की संयम की उपयोगिता हमारे सभी ग्रंथों में, सभी एंशियंट लिटरेचर में दी गई है। तो इसलिए यदि हम अच्छा स्वास्थ्य चाहते हैं तो इन तीनों पिलर्स को, इन तीनों स्तंभों को, जिन पर हमारा स्वास्थ्य, जिन पर हमारी हेल्थ टिकी है, विकसित और मजबूत करना चाहिए। अब हम बात करते हैं मुख्य भाग की, कि द फिजिकल एक्टिविटीज टू बी इंक्लूडेड फॉर द डेवलपमेंट ऑफ माइंड एंड बॉडी।
शुरू करते हैं पहले से, जो कि मैं सुझाव देना चाहूँगा, वॉकिंग। वॉकिंग इज़ द बेस्ट मेथड। लेकिन वॉकिंग कैसी वॉकिंग होनी चाहिए? ब्रिस्क वॉकिंग। तो अब प्रश्न उठा कि वॉकिंग क्यों? वॉकिंग एक ऐसी गतिविधि है जो हर उम्र के व्यक्ति विशेष के लिए उपयोगी है। हर उम्र का व्यक्ति विशेष इसको कर सकता है, क्योंकि एक उम्र के बाद, एक एज के बाद द डिटोरेशन टेक्स प्लेस, स्पेशली जितने भी जॉइंट्स प्रॉब्लम हैं, जॉगिंग करना, रनिंग करना, वेट ट्रेनिंग करना, इस तरह की गतिविधि करने थोड़ी मुश्किल होती है। तो वॉकिंग, वी शुड प्रीफर वॉकिंग, और वो भी ब्रिस्क वॉकिंग, क्योंकि हर एज ग्रुप का व्यक्ति विशेष कर सकता है। इसके साथ साथ हमें कुछ योगिक क्रियाओं से भी कुछ गतिविधियों का सम्मिलन करना चाहिए। अब मैं दो तीन प्रैक्टिसेस, दो तीन अभ्यास सम्मिलित करने के लिए सुझाव देना चाहूँगा। पहला है प्राणायाम। प्राणायाम में भी हम अनुलोम विलोम प्राणायाम अपने जीवन शैली में सम्मिलित कर सकते हैं, रोज करना चाहिए। अनुलोम विलोम, यदि हमें ब्लड प्रेशर है तो वो बिना कुंभक के, बिना रिटेंशन के करना चाहिए। यदि ब्लड प्रेशर, रक्तचाप सामान्य है, उस दशा में हमें कुंभक के साथ करना चाहिए। मैं आपको आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा प्राणायाम की, जो हम करते हैं, कि हम सब जानते हैं कि प्राणायाम पूरा कुंभक रेचक, श्वास लेते हैं, रोकते हैं और छोड़ते हैं, ये तीनों गतिविधियाँ होती हैं प्राणायाम में। वी हैव टू फॉलो ए सीक्वेंस। अब अनुलोम विलोम प्राणायाम की बात करते हैं कि हाउ टू परफॉर्म अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम में हम लेफ्ट नॉस्टल को क्लोज करते हैं, राइट नॉस्टल को क्लोज करते हैं, लेफ्ट से इनहेल करते हैं, उसके बाद दोनों नॉस्टल को बंद करते हुए जालंधर बंद लगाते हैं, चिन को टक करते हैं, कुछ समय रोकने के बाद लेफ्ट नॉस्टल को बंद करते हैं, राइट नॉस्टल से श्वास को छोड़ते हैं, अब राइट नॉस्टल से लेते हैं, रोकते हैं और लेफ्ट से छोड़ देते हैं। यह क्रम अपनाते हैं एक रिपीटेशन का। अगेन आई रिपीट, राइट नॉस्टल को बंद करके लेफ्ट से श्वास लिया, जालंधर बंद से रोका, राइट से छोड़ा, राइट से लिया, फिर जालंधर बंद से रोका और लेफ्ट से छोड़ दिया। लेकिन ये जालंधर बंद क्यों? आई विल डिस्कस अबाउट द फिजियोलॉजी ऑफ जालंधर बंद। जालंधर बंद की फिजियोलॉजी के बारे में बात करते हैं। जालंधर बंद क्या है? ड्यूरिंग टकिंग द चिन वी एग्जर्ट प्रेशर, हम एक प्रेशर क्रिएट करते हैं। लेकिन ये प्रेशर क्रिएट करने का से फायदा क्या हुआ, लाभ क्या हुआ? हम सब जानते हैं कि जो ब्रेन को ब्लड सप्लाई है वो हमारे कैरोटिड आर्टरी सप्लाई करती है। वी हैव टू कैरोटिड आर्टरीज, दीज कैरोटिड आर्टरीज सप्लाई ब्लड टू आवर ब्रेन, और फ्रॉम हेयर दिस कैरोटिड आर्टरीज बाइफर्गेटेड इनटू टू, दैट इज इंटरनल कैरोटिड आर्टरी एंड एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी। आफ्टर दिस बाइफर्गेशन, जो बाइफर्गेशन है, जो दो कैरोटिड आर्टरी, दो इंटरनल और एक्सटर्नल में विभाजित हुई, वहां पर से हल्का सा एक उभार है, दैट इज नोन एज कैरोटिड साइनस। ये कैरोटिड साइनस है, दैट इज ए प्रेसो रिसेप्टर, दिस इज स्टिमुलेटेड बाय प्रेशर। ड्यूरिंग जालंधर बंद, जब हम जालंधर बंद करते हैं, प्रेशर एग्जर्ट करते हैं, चिन को टक करते हैं, द प्रेशर इज एग्जर्टेड ऑन दैट कैरोटिड साइनस। सीन्स द कैरोटिड साइनस इज प्रेसो रिसेप्टर, इट इज स्टिमुलेटेड एंड वी एंटर्स इनटू द ट्रांस। इसकी चर्चा शिव संहिता में भी की गई है, और हम सब जानते हैं शिव संहिता कब लिखी गई, विज्ञान नाड़ी द्वितीयम अंगुलिभ्या निरोधयेद् तदाविर्भवति सुख रूपी निरंजन। दो विज्ञान नाड़ी बताई गई है, मीन्स दीज आर कैरोटिड आर्टरीज राइट एंड लेफ्ट, विज्ञान नाड़ी द्वितीयम अंगुलिभ्या निरोधयेद् इट बी एग्जर्ट प्रेशर ऑन दीज तदाविर्भवति सुख रूपी निरंजन, तो हमें सुख रूपी निरंजन की अनुभूति होती है। यह शिव संहिता में बताया गया है। अब इसके बाद हमें
कुछ ऐसी गतिविधियां सम्मिलित करनी चाहिए बाय द हेल्प ऑफ दैट वी कैन डिले द फटीग फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन। उसके लिए प्राणायामा भी बहुत उपयुक्त है। प्राणायामा ऐसा क्या करता है जिसको जानना जरूरी है, प्राणायामा के लाभ के बारे में भी बात करते हैं। हम कोई भी कार्य करते हैं, कार्य करने के लिए ऊर्जा चाहिए। ऊर्जा सबसे पहले इमीडिएट सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, ATP एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, उसके बाद क्रिएटिन फॉस्फेट, उसके बाद कार्य करना शुरू किया ग्लाइकोजन लैक्टिक एसिड सिस्टम ने। जब हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है, हम उपयोग कर चुके हैं ATP एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट का, हम उपयोग कर सकते हैं CP क्रिएटिन फॉस्फेट का भी। अब ग्लाइकोजन प्योर फॉर्म ऑफ ग्लूकोज ने कार्य करना शुरू किया। इट्स ए नेचुरल केमिकल रिएक्शन, एक रासायनिक प्रतिक्रिया है, क्रिया है प्राकृतिक रूप से जो घटित होती है, जिसमें कि एक ग्लाइकोजन का मॉलिक्यूल दो पायरुक एसिड के मॉलिक्यूल में परिवर्तित होता है। मान लीजिए हमारे शरीर में ग्लाइकोजन के मॉलिक्यूल हैं 1000, तो अपने आप ही वो परिवर्तित हो जाएंगे 2000 पायरुक एसिड के मॉलिक्यूल्स में। एंड दीज पायरुक एसिड मॉलिक्यूल्स एंटर इनटू द सेल, वो कोशिका में प्रवेश करेंगे। कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया है जहां पर ऑक्सीजन है, और ये पायरुक एसिड के मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया करके ऊर्जा उत्पादित करते हैं। लेकिन क्योंकि एक ग्लाइकोजन का मॉलिक्यूल दो पायरुक एसिड के मॉलिक्यूल्स में परिवर्तित हुआ, इसलिए पायरुक एसिड मॉलिक्यूल्स की संख्या बहुत अधिक हो गई। सभी पायरुक एसिड के मॉलिक्यूल्स को ऑक्सीजन नहीं मिल पाई, जिसको ऑक्सीजन मिली वो ऊर्जा में परिवर्तित हो गया, जिसको नहीं मिली वो लैक्टिक एसिड में परिवर्तित हुआ। एंड वी फील फटीग, और हमें थकान की अनुभूति होती है। तो हमें ऐसा करना चाहिए कि अधिक से अधिक पायरुक एसिड के मॉलिक्यूल्स को ऑक्सीजन मिले, कि अब इस ऑक्सीजन सप्लाई टिश्यू लेवल तक कौन बढ़ाएगा, बाय द हेल्प ऑफ प्राणायाम प्रैक्टिस वी कैन डिले द फटीग फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन। हम थकान को ज्यादा देर तक दूर रख सकते हैं। कैसे? क्योंकि मोर ऑक्सीजन कैन बी सप्लाइड एट टिश्यू लेवल, जिससे लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन कम होगा। तो हमें अपनी दिनचर्या में चर्चा हो चुकी है कि वॉकिंग को सम्मिलित करना चाहिए, कोई भी एक प्राणायामा प्रिफरेबल है, अनुलोम विलोम प्राणायामा। इसके अलावा हमें अपने दैनिक जीवन में मेडिटेशन को भी सम्मिलित करना चाहिए टू इम्प्रूव द पावर ऑफ आवर माइंड, हमारे माइंड की पावर को विकसित करने के लिए। देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेडिटेशंस, आई विल प्रीफर सहज योग मेडिटेशन। देन द क्वेश्चन अराइजेज, व्हाट डू यू मीन बाय सहज योग? सहज योग मेडिटेशन इज अ सिंपल टाइप ऑफ मेडिटेशन। इट इज क्रिएटेड बाय श्री माताजी निर्मला देवी इन द ईयर 1970 एंड हैज सिंस स्प्रेड ऑल अराउंड द वर्ल्ड। सहज योग वर्क्स ऑन द प्राइमॉर्डियल एनर्जी विद इन अस कॉल्ड एज कुंडलिनी। When the Kundalini rises and reaches the seventh energy center, this enters us into the state of thoughtless awareness. We enter into the state of thoughtless awareness. No distracting thoughts from future or past bombards in our mind. तो सहज योग ध्यान एक ऐसा तरीका है जो शक्ति हम एक अपने साथ लेकर जन्म हुए जो कि हिडन है, उसको हम एक्टिवेट करते हैं, उसको क्रियाशील बनाते हैं, जिसको कहते हैं एक्टिवेशन ऑफ कुंडलिनी, कुंडलिनी का जागरण। इन इनएक्टिवेटेड स्टेट, अजागृत अवस्था में यह कुंडलिनी हमारे मूलाधार चक्र पर स्थित है। मूलाधार चक्र मीन्स एट अवर सैक्रल बोन, सैक्रम दैट इज ट्रायंगुलर इन शेप, एंड वी हैव 7 चक्रास फ्रॉम बॉटम टू टॉप, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्धि, आज्ञा, सहस्त्रार। सहस्त्रार चक्र इज सिचुएटेड एट अवर वर्टेक्स, सो बाय रेगुलर मेडिटेशन दिस कुंडलिनी स्टार्ट्स एक्टिवेटिंग एंड रीचेज एट सहस्त्रार चक्र एंड द सेल्फ रियलाइजेशन टेक्स प्लेस। इट मीन्स द एक्सपेंशन ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्स प्लेस। सो एक्सेप्ट दीज, वी कैन इंक्लूड लाइट वेट एक्सरसाइजेस,
free hand exercises. We can include some standing postures, standing asanas. We can include some supine lying postures. We can include some abdominal exercises. एक और बात सजेस्ट करना चाहूँगा कि जितने भी हम एक्सरसाइजेस करते हैं, फॉरवर्ड बैकवर्ड बेंडिंग भी करते हैं, साइडवर्ड बेंडिंग भी करते हैं, लेकिन स्पाइन की ट्विस्टिंग एक्सरसाइजेस हम नहीं करते हैं. दैट इज़ ए मोस्ट रिक्वायर्ड, जिसकी कि बहुत आवश्यकता है. तो हम ऐसे भी कुछ व्यायाम करें कि ट्विस्टिंग एक्शन हो, स्पाइन का ट्विस्टिंग एक्शन भी हो, उसकी मोबिलिटी बढ़े साइमल्टेनियसली विद फॉरवर्ड बैकवर्ड बेंडिंग एंड साइडवर्ड बेंडिंग. आपको सभी को धन्यवाद लेक्चर सुनने के लिए. और अंत में मैं डॉक्टर दादा साहेब को धन्यवाद देना चाहूँगा उनके आमंत्रण के लिए. उन्होंने मुझे आमंत्रित किया इस प्लेटफॉर्म पर, सावित्रीबाई फूले पुणे विश्वविद्यालय के प्लेटफॉर्म पर. धन्यवाद.